ये हम क्यों करें? क्यों? पेड़ हमें फल फूल भेंट कर करता काम बड़ा है। पेड़ हमें फल फूल भेंट कर करता काम बड़ा है। जन जन को छाया देने हित रहता सदा खड़ा है। जन जन को छाया देने हित रहता सदा खड़ा है। पेड़ हमें फल फूल भेंट कर करता काम बड़ा है। जन जन को छाया देने हित रहता सदा खड़ा है। तो फर्ज अपना निभाए हम, फर्ज अपना भी निभाए हम, उपवन हरा बनाए हम, आओ पेड़ लगाए हम, पर्यावरण बचाए हम। पतझड़ के मौसम में भी, पतझड़ के मौसम में भी गुलशन को महकाए हम, आओ पेड़ लगाए हम, पर्यावरण बचाए हम। और क्यों पेड़ लगाएं? क्यों पेड़ को बचाएं? आयुर्वेद को देता है वन जीवनदायी दवाएं। आयुर्वेद को देता है वन जीवनदायी दवाएं। देता है ताजगी सदा और निर्मल स्वच्छ हवाएं। आयुर्वेद को देता है वन जीवनदायी दवाएं। देता है ताजगी सदा और निर्मल स्वच्छ हवाएं। तो वन संपदा बढ़ाएं हम, वन संपदा बढ़ाए हम, हरियाली को बचाए हम, आओ पेड़ लगाए हम, पर्यावरण बचाए हम। पतझड़ के मौसम में भी, पतझड़ के मौसम में भी गुलशन को महकाए हम, आओ पेड़ लगाए हम, पर्यावरण बचाए हम। हमने क्या बताया? इन जंगलों से, इन पौधों से आयुर्वेदिक जो दवाइयाँ बनती हैं वो भी हमें वन उपवन से प्राप्त होती हैं। यही जंगल हमें प्रदान करता है वो दवाइयाँ। इसलिए जाने कितने जीव इन जंगलों में पला करते हैं। इसलिए वन के सहारे जाने कितने जीव पला करते हैं। वन के सहारे जाने कितने जीव पला करते हैं। वनी धन दे करके जाने, वनी धन दे करके जग में सबका भला करते हैं। वन के सहारे जाने कितने जीव पला करते हैं। वनी धन दे करके जग में सबका भला करते हैं। तो नीति नई अपनाए हम, नीति नई अपनाए हम, समझे और समझाए हम, नीति नई अपनाए हम, समझे और समझाए हम। पतझड़ के मौसम में भी, पतझड़ के मौसम में भी गुलशन को